Page 1 of 10. हेलो गाइस, ब्लाइंड टेक फीमेल चैनल के अंदर मैं दिव्यांशी। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज की वीडियो भी हमेशा की तरह काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड लाजवाब होने वाली। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करना, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस करना, और पुराने हैं तो भी आपको लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करना, ठीक है? तो आप मुझे बहुत अच्छा सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छा मोटिवेट कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को तहे दिल से। और मेरे इस चैनल की तरफ से आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, क्योंकि आपने मुझे बहुत अच्छा सपोर्ट किया है, आप करते भी हैं और आगे भी करेंगे, उम्मीद करती हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो है जी बोर्ड को लेकर। जी बोर्ड आप सभी के फ़ोन में होता है, और या फिर जी बोर्ड के नाम से ऑप्शन ना मिले तो कीबोर्ड के नाम से, ठीक है? तो ये छोटी सी सेटिंग है, लेकिन काफ़ी अच्छी है और काफ़ी काम आएगी। आपके भी जो है वर्ड बाय वर्ड आप टाइपिंग करते हैं और वो आप स्पेस देते हैं, जब वो वर्ड एकदम से चेंज हो जाता है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, ठीक है? तो चलते हैं गूगल कीबोर्ड के अंदर। System launcher. Insta. Setting. Chrome. Settings. Settings. बाकी मुझे गूगल जी बोर्ड के अंदर जो सेटिंग इम्पोर्टेंट लगेगी मैं आपको बता दूंगी, और आपको वैसे सर्च बार में ही सर्च कर लेना है जी बोर्ड। SIM card और and mobile अगर आप data. ना करना चाहे तो एडिशनल सेटिंग के अंदर, या फिर एडवांस सेटिंग, या फिर मोर सेटिंग, आपके फ़ोन में जो भी हो। Convenient. App. Apps. Additional setting. तो मैं यहाँ पे Additional setting. एडिशनल सेटिंग में जाकर ही आपको बताऊंगी। Keyboard. Accessible. Keyboard and input method. कीबोर्ड एंड Keyboard and input इनपुट method. मेथड, ठीक है? इसके ऊपर मैंने डबल प्रेस किया, स्क्रॉल करूँगी। Current. Available. Board multilingual typing. Multilingual typing. Settings. ठीक है, मैंने बोर्ड मल्टीलिंक टाइपिंग पे क्लिक किया है, ठीक है? मैंने इसको सेट नहीं कर रखा है, मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ इस वजह से। तो कोई सा भी Languages कीबोर्ड हो, English, इससे UK, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। UWER. Preferences. Theme. Voice type. Text correction. टेक्स्ट करेक्शन, ठीक है? हमें इस पर टैप करना है। Text correction. Text correct. Navigate up button. Suggest. Show suggestions. Strip on display suggestions. Strip while typing. Next word suggest. Lock offensive word. Next word suggestions on use previous words and making suggestions. Lock. Suggest contacts on use information. Smart compose on. Corrections. Auto correction on correct words while typing. ठीक है, ऑटो करेक्शन, ठीक है? इसे ऑफ करना है। इसे ऑफ करोगे तो आपका जो स्पेस वाला Correct words while typing. Do auto correct. Auto space after punctuation off. Beta insert space after punct. Do auto correct on backspace off. Return to original text. Auto capitalization on cap. Double spelling. Spell check on text correction. Navigate up button. तो आप इसे मतलब ऑफ करेंगे तो आप जब भी किसी वर्ड को लिख रहे हैं और स्पेस दे रहे हैं तो वो आपका वर्ड चेंज नहीं होगा, ठीक है? वो सेम वर्ड रहेगा और आपका स्पेस लग जाएगा। तो कैसी लगी ये सेटिंग आपको? काफ़ी कमाल की सेटिंग है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना और इस सेटिंग का लुत्फ़ ज़रूर उठाना और शेयर करना। तो और भी मैं आपको सेटिंग बताती हूँ इसके अंदर। Correct. Auto correct. Do auto correct. Back button. Home. Settings. Navigate up. Preferences. Theme. Text correct. Voice typing. Clipboard. क्लिक बोर्ड, ठीक है? क्लिक के ऊपर प्रेस Clipboard करते open. हैं। Clipboard. Navigate up. Show items such as addresses / phone numbers within recently copied text on. आप कोई भी चीज़ यहाँ पे कॉपी करके रखेंगे तो आपके सामने शो हो जाएगी। तो इससे के लिए क्या करना होगा? Save recent screenshots and clipboard off. Clipboard. Navigate up button. Show items such as addresses / phone. Show recently copied text and images in the suggestions bar on. Save recent screenshots and clipboard off. ठीक है, इससे ऑफ कर देना, ऑन कर देना है। ये ऑप्शन आपने सुना, Save recent screenshots and clipboard off. सेव रिसेंट स्क्रीनशॉट, ठीक है? चाहे तो आप यहाँ से उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। वो आपके जी बोर्ड पे सामने ही जब आप टाइपिंग करने जाओगे तो आपको क्लिक बोर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप इसे ऑन करेंगे तब, ठीक है? Clipboard. Navigate up button.
Preference. Text. Voice. Clipboard. Dictionary. Images. Share board. Privacy. Images. Stickers and GIFs. इमोजीज, ठीक है, इसके ऊपर डबल प्रेस Images. करते हैं। Images. Navigate up. But link. Emoji fast access row off show popular and frequently used images on the main keyboard. Images and symbols keyboard off show a row of recently used images in the symbols keyboard. Emoji fast access row off show popular and frequently used images on the आप main चाहे तो keyboard. इसे ऑन कर सकते हैं, क्योंकि जब आप इमोजीज के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपको जैसे स्माइलीज वाली चाहिए तो वो आपको एकदम से मिल जाएगी, या फिर आपको कोई ये स्माइलीज वाली ये फीचर जो है ज़्यादा काम करता है तो आपको मिल जाएगी इजीली। Images and symbols keyboard off show a row of recently ये used images इमोजीज in the और symbols सिंबल, keyboard. ठीक है, ये वो जब आप सिंबल वाला भी यूज़ कर सकते हैं तब आपको इसको आप ऑन कर सकते हैं, आपको सिंबल और इमोजीज दोनों साथ में मिल जाएगी। Suggestions. Predictive content. Search on suggest content to browse. GIF. Emoji. Sticker. Suggestions like images on. इमोजीज ऑन, इसे तो ऑन ही रखना है। Emoji stickers on suggest stickers when you select images in the emoji keyboard. आप इमोजीज और स्टिकर साथ में चाहते हैं तो इसे ऑन रखें। Images. Stick. Navigate up button. ठीक है, इसमें इतने ही ऑप्शन थे। Language. Reference. Theme. Text. Voice. Clipboard. Dictionary. Images. Share board. Privacy. Rate us. About. Help and settings. Navigate. Prep. Theme. Preferences. प्रेफरेंस, इसके ऊपर क्या है? Preferences. Preference. Navigate up button. Keys. Number row off always show number row in QWERTY. QWERTZ. AZERTY layouts. ठीक है, आप नंबर के सब देखना चाहते हैं तो इसे आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं जब हम टाइपिंग करते हैं। Show emoji switch key on. Show a dedicated key to access emoji. When turned on, the language switch key can be shown. ठीक है, हम जब किसी को भी इमोजी सेंड करते हैं तो हम चाहते हैं कि हमारे सामने जब हम टाइपिंग करने जाएं या फिर उसी के जस्ट सामने वो शो हो जाए, तो आप चाहे तो इसे चालू रख सकते हैं। Layout. One-handed mode off. वन हैंडेड मोड, जब हम हैंड से टाइपिंग करते हैं, जब हमें वो चीज़ कहीं पे भी ज़रूरत होती है तब जैसे कि इमोजीज हुआ या फिर और कोई चीज़ ले लो, वर्ड वगैरह, तो वो हमारे सामने शो होंगे इसको ऑन करने से। ठीक है, आपको ज़रूरत हो तो इसे ऑन कर सकते हैं। Key press. Sound on key press on. Volume on key press system default. Haptic feedback on key press on. Vibration strength on key press system default. Long press for sim. Key long press delay. Key long. Flick input. Show app icon. Preferences. Navigate up button. Preferences. Theme. Text correction. Voice typing. तो ये कैसी लगी आपको सेटिंग वॉइस टाइपिंग का, तो आपको पता ही होगा। तो Voice use voice typing on. Voice typing. Navigate up button. Back button. Keyboard and input method. Home button. तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, चैनल पर नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट करना और साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना। पुराने है तो भी लाइक कमेंट ज़रूर करना और अपने और अपनों के साथ खुश रहिएगा, मस्त रहिएगा, अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। मिलती हूँ किसी और नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए इतना ही, अपना सफ़र। थैंक यू। Arizona. Stop.